सुन्नी मस्जिद को कोई वहाबी चंदा दे तो उससे ले सकते हैं कि नहीं? नहीं, ये जायज़ नहीं है। वहाबियों से ये देना चाह रहा हो नहीं, ये वहाबियों से ताल्लुकात का दरवाज़ा खोलना है और वहाबियों से चंदा लेना जो है बहुत ख़तरनाक है। अक्सर ये देखा गया कि वहाबी हुजूर, अगर कोई